दोस्तों, सलमान खान की एक्शन मूवी ब्लैक टाइगर ने पूरे बॉलीवुड में मचा दिया है धमाका। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा सरप्राइज तब आया जब 90s की क्वीन रवीना टंडन ने दिया इस फिल्म पर एक ऐसा रिएक्शन जिसको सुनकर फैंस भी हो गए पागल। उन्होंने कहा, अगर किसी ने असली एक्शन देखना है तो ब्लैक टाइगर जरूर देखना। सलमान इस बार पूरी दुनिया का गेम पलट देने वाले हैं। दोस्तों, रवीना टंडन ने कहा कि सलमान खान का एक्शन ब्लैक टाइगर मूवी के अंदर काफी ज्यादा रॉ पावर के अंदर दिखाई देने वाला है। सलमान खान ने इस बार ऐसा एक्शन किया है जिसका किसी को भी अंदाजा नहीं था। सलमान खान ये कर पाएंगे। उन्होंने कहा, जब से सलमान खान की सिकंदर फ्लॉप हुई है तब से लोग सलमान खान को पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं। तब से सलमान खान ने उठा लिया है खान के कि इस बार सलमान खान ऐसा करके दिखाएंगे कि सबके मुंह पर तमाचा लग जाएगा। दोस्तों, रवीना टंडन ने कहा कि सलमान खान इस बार ब्लैक टाइगर मूवी के अंदर कुछ ऐसा करने वाले हैं जिससे सलमान खान के पास काफी ज्यादा सरप्राइज होने वाले हैं। कनॉइस उन्होंने कहा कि सलमान खान वो कर दिखाएंगे जो उन्होंने पहले कभी भी नहीं किया। दोस्तों, रवीना टंडन जैसे बड़ी एक्ट्रेस का इतना बड़ा स्टेटमेंट सामने आया है तो आप लोग सोच सकते हैं ये मूवी कितनी ज्यादा ब्लॉकबस्टर होने वाली है। सलमान खान की अपकमिंग एक्शन मूवी बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली है, जिसका किसी को भी अंदाजा नहीं है। दोस्तों, इस बार सलमान खान की ब्लैक टाइगर मूवी के अंदर आप लोगों को सलमान खान ऐसे स्टंट्स करते हुए नजर आएंगे जैसा आप लोगों ने सोचा भी नहीं होगा। इस बार सलमान खान हॉलीवुड लेवल का एक्शन अपनी ब्लैक टाइगर मूवी में लेकर आ रहे हैं। इस बार ये मूवी इंटरनेशनल मूवी होने वाली है, जिसकी डिमांड काफी ज्यादा है। इस बार इस मूवी का क्रेज भी काफी ज्यादा नजर आ रहा है और ये तो कुछ भी नहीं है, जब सलमान खान की अपकमिंग एक्शन मूवी ब्लैक टाइगर के अंदर विलेन की एंट्री होगी तब होगा असली हंगामा, असली एक्शन स्टार्ट, क्योंकि विलेन है सलमान खान से भी ज्यादा पावरफुल। इसलिए विलेन सलमान खान को देगा मुंहतोड़ जवाब और उनकी बराबरी की टक्कर देने वाला है। इस पर एक्शन का होगा महासंग्राम, जिसे देखकर आप लोग जरूर शॉक्ड होने वाले हैं। कनॉइस इस बार सलमान